पति पत्नी की तरह जंगल में एक घोंसले में रहते थे। एक दिन चिड़िया ने चिड़े से कहा, हमारे खाने के लिए कुछ लेकर आओ। चिड़ा खाने की तलाश में उड़कर खेत में गया और वहां से कुछ दाने लेकर आया। जब वह दाने लेकर घोंसले पर लौटा तो देखा कि चिड़िया आराम कर रही थी। चिड़ा थोड़े गुस्से में बोला, मैं मेहनत कर रहा हूँ और तुम आराम कर रही हो। चिड़िया ने मुस्कुराकर कहा, मैंने घर संभाला है और तुमने खाना लाया है। यह काम का बंटवारा है, हमें मिलकर एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। चिड़ा चिड़िए की बात से सहमत हो गया। दोनों ने मिलकर खाना खाया और खुशी खुशी अपने घोंसले में रहने लगे।